हेलो गाइस, आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूँ ठीक होंगे। हमारा ब्लॉग में आपका स्वागत है। ये देखिए आज का फर्स्ट ऑर्डर चिकन चिल्ली। काम स्टार्ट हो चुका है हम लोगों का। अभी बज गए हैं 12। और दिखाते हैं आपको स्टॉप भाजी। ये देखिए कांदा चॉप मसाला। सबसे स्टार्टिंग का कांदा चॉप मसाला।